सो हेलो फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। एंड आज हम लोग सीखने वाले हैं कि कैसे हम अपने मोबाइल की सेटिंग में, जैसे कि हमारे मोबाइल में व्हाट्सएप है तो इसमें जो भी नोटिफिकेशन आता है उस नोटिफिकेशन का जो साउंड होता है वो साउंड नहीं दे रहा है। तो और उस साउंड की वजह से हमें पता नहीं लग पाता है कि हमारे मोबाइल में कब नोटिफिकेशन आया है और नहीं आया है। जैसे कि यहाँ पर आप देख सकते हैं कि मेरा व्हाट्सएप में नोटिफिकेशन आ चुका है, परंतु यहाँ पर मेरा मोबाइल थोड़ा सा भी आवाज़ नहीं किया हुआ है। तो इसको हम कैसे ठीक करेंगे, इसी के बारे में हम आप लोग को आज बताने वाले हैं। सो फ्रेंड्स, वीडियो को स्टार्ट करने से पहले जो भी हमारे चैनल पर नए हैं और प्लीज़ जा करके चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, ताकि हमारे आने वाली हर वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक पहुँचती रहे। एंड अगर वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक करिएगा, कमेंट करिएगा। एंड चलते हैं हम अपनी वीडियो की तरफ और देखते हैं कि इसमें क्या क्या है। सो हेलो फ्रेंड्स, सिंपली हम अपने मोबाइल की स्क्रीन पर हैं। सो हमें सिंपली अपने मोबाइल के व्हाट्सएप को खोल लेना है। तो हम अपने मोबाइल को व्हाट्सएप खोल चुके हैं और उसके बाद यहाँ पर आपको टॉप में यहाँ पर दिखाई दे रहा होगा साइड में 3 बटन्स। उस 3 बटन्स पर आपको टैप करना होगा। उसके बाद यहाँ पर इसमें सबसे लास्ट वाला ऑप्शन है सेटिंग पर आ जाना होगा। उसके बाद यहाँ पर नोटिफिकेशन ऑप्शन पर आपको टैप कर लेना है। नोटिफिकेशन टैप करने के बाद यहाँ पर टॉप में जो लिखा हुआ है कन्वर्सेशन टोन्स जो है ये आपको डीएक्टिवेट होगा, इनेबल नहीं होगा, इसको इनेबल कर लेना है। उसके बाद यहाँ पर है नोटिफिकेशन टोन, जो कि मेरा साइलेंट है। सो ये भी आपका साइलेंट मोड में होगा। उसको साउंड इसमें से चूज कर लेना है जो आपको चाहिए। तो हम इसी को रखेंगे और इसको यहाँ पर से सिंपली ओके कर लेंगे। उसके बाद यहाँ पर वाइब्रेशन है, तो आपको मतलब अपनी इच्छा के अनुसार आप रख सकते हैं, शॉर्ट रख सकते हैं, लॉन्ग या डिफ़ॉल्ट, या फिर अगर नहीं रखना है तो आप ऑफ भी कर सकते हैं। हम इसको डिफ़ॉल्ट रखेंगे। उसके बाद यहाँ पर आपको दिखाई दे रहा होगा लाइट। यहाँ पर व्हाट्सएप का लाइट का आप कलर जो भी चाहे आप मतलब चूज कर सकते हैं, मतलब जो नोटिफिकेशन आता है उसका कलर। उसके बाद यहाँ पर है यूज हाई प्रायोरिटी नोटिफिकेशन, ये भी अच्छा है। उसके बाद यहाँ पर सिंपली यहाँ पर जैसे कि मान लीजिए कि आपका व्हाट्सएप चैट का ये हो गया। ये फर्स्ट वाला जो था वो मैसेज का था, जो कि हम किसी व्यक्ति के पास पर्सनली मैसेज भेजते हैं या फिर कोई हमको पर्सनली मैसेज भेजता है उधर से, तो उसका है। और ये जो नीचे वाला है ये ग्रुप का है। ग्रुप का नोटिफिकेशन अगर आपके पास नहीं आ रहा होगा तो यहाँ पर आपको साउंड में या फिर सेटिंग का जो ऑप्शन यहाँ पर दिखाई दे रहा है, यहाँ पर 2 ऑप्शन है, साउंड एंड वाइब्रेशन एंड साउंड्स। आप किसी में से भी आप जा करके और सिंपली से अपना टोन चूज कर सकते हैं। तो मेरा इसमें पहले से ही डिफ़ॉल्ट सेट है, इसको हम यहीं पर छोड़ देंगे और ओके कर देंगे। उसके बाद यहाँ पर है सेम वही सब सेम वही है। सो फ्रेंड्स, यही था। और इसके बाद आपके जो मोबाइल में जो पॉपअप नोटिफिकेशन नहीं आ रहा था वो अब आने लगेगा। सो हम आपको दिखा सकते हैं यहाँ पर सेंड करके कि यहाँ पर देखिए हम कुछ भेज देते हैं, हाई लिख कर भेजते हैं। सो फ्रेंड देख सकते हैं कि यहाँ पर मेरा आ चुका हुआ है। तो आप भी ऐसे ही सेट करेगा तो आपका भी आ जाएगा।